Namaste. My name is Tejinder. I'm the general manager of this hotel for like its going. I'll just read a few lines and I welcome Mr. Kamil again to the ITC Koinu. It's a pleasure to have you here. On behalf of ITC Koinu, Prabhakethan Foundation and SAS, Women of Hyderabad, I welcome you all to the series of Kalam in Hyderabad. Kalam is an initiative of Prabhakethan Foundation, an NGO engaged in various social welfare activities and promotion of Indian culture. Kalam was started in the summer of 2015 in Jaipur, primarily as a session of conversations with a selected author covering his or her entire range of work as opposed to a book launch or a book reading. Almost from the first session, the series gained immediate acceptance from the audience, and of course, the featured authors really encouraged us to keep the series going. The series was then extended to other cities of Raipur, Udaipur, Bangalore, Ajmer, Mumbai, Patna, Pune, Chandigarh, Kolkata, Jodhpur, Chandigarh, Ranchi, Faridabad, Gurugram, Delhi, and overseas as well. It is my honor and privilege to welcome the talented Bollywood lyricist and guest author of today, Mr. Irshad Kamil. Irshad Kamil is a leading songster of class. Every time he writes, he tries to break the boundaries of generation gap. His wordplay easily travels the terrains of life, philosophy, romance, patriotism, sensuousness, and Sufism. It's a color of simple words and deep thoughts that paints his writings. Recent rage of Kabir Singh's songs, Bekhayali, was born from his pen. Zero, Tiger Zinda Hai, Jab Harry Met Sejal, Sultan, Tabasha, Highway, Ranjana, Rockstar, Jab We Met, I don't know how many times I've seen the movie Jab We Met. Are a few names, just to name a few of his glossary as such. Three times Filmfare lyricist, has written four books as well, named Samkalin Kavita, Bolti Diware, Ek Mahina Nazmo Ka, and the recent one being Kali Aurat Ka Khwab. To be in conversation with him is SR Woman of Hyderabad, Vidita Surana. To take the session forward, I would like to welcome both of them to start the session. Sit back, relax, and enjoy the session. Thank you, Tejinderji, for that warm welcome. Welcome, Irshadji, to Hyderabad. Sangharsh mein aadmi akela hota hai, safalta mein duniya uske saath hoti hai. Sangharsh mein aadmi akela hota hai, safalta mein duniya uske saath hoti hai. Jis par ye jag hasa hai, usi ne itihas racha hai. A man whose life has personified these lines, it is my honor and privilege to have this opportunity to converse with one of the most talented lyricists of our time, Mr. Irshad Kamil. Irshad ji, kya dhamakedar zindagi rahi hai aapki? Kya aap kahenge ki maine zindagi puri tarah se jee li? Do you think it was a life well lived? Aur kya kya pehlu hote hain jo zindagi ko pura karte hain? अगर आपको किसी को समझाना होगा कि इस तरह से जिंदगी सफल होती है तो क्या कहेंगे आप? क्या जी, हैदराबाद के जहीन लोगों, आपको मेरा आदाब, बहुत बहुत शुक्रिया इस महफिल में आने के लिए. एक बहुत ही इनफॉर्मल, एक बेतकल्लुफी से आप बातचीत करेंगे, कुछ किताबों के बारे में, कुछ फिल्मों के बारे में, कुछ अपने बारे में, कुछ आपके बारे में. पहला सवाल इन्होंने मुझे किया था कि जिंदगी क्या होती है. अब ये सवाल थोड़ा सा गाढ़ा सवाल है, इसका जवाब बहुत हल्का होना चाहिए. जो सवाल भारी होते हैं उनके जवाब हल्के होने चाहिए, जो सवाल हल्के होते हैं उनके जवाब भारी होने चाहिए. ये तो मैं नहीं जानता कि है कैसी जिंदगी. हाँ, मगर जिसको मैं समझता हूँ अपनी जिंदगी, वो मेरे कूचे की लड़की है, मेरी महबूब है.
ये तो मैं नहीं जानता कि है कैसी जिंदगी, हाँ मगर जिसको मैं समझता हूँ अपनी जिंदगी, वो मेरे कूचे की लड़की है, मेरी महबूब है, 3 या 4 साल से मुझसे मंसूब है, सुंदर है, भोली है, नाजुक है जिंदगी, 5.5 फुट का कद है और 17 साल की है जिंदगी। थोड़ा सा बेस कम कीजिए, आवाज समझ में नहीं आ रही है उधर, मैं आपने बेस बहुत बढ़ाया हुआ है इसका, थोड़ी हेलो बास कम कीजिए, बास बेस बेस कम कीजिए इसका, हेलो हेलो मेरी आवाज क्लियर है? आपकी आवाज देखिए क्लियर है? चेक माइक चेक नहीं नहीं इज दिस फाइन? नॉट लाउड ना, या इट्स ऑफ, इज दिस फाइन? नो जी। तो मेरे लिए जिंदगी का यही मतलब है कि जिसको जिंदगी जिस तरह की समझ आ जाए वही जिंदगी होती है। आप कंप्लीटली किसको जिंदगी कहते हैं मुझे नहीं पता, पर मुझे एक पोएट है ब्राजीलियन, उनकी एक बहुत अच्छी लाइन याद आ रही है जो जिसको मैंने, मेरा एक कॉलम चलता है दैनिक भास्कर में बंदिशों से परे नाम से, जिसमें मैंने ये कोट की थी, वो हर पहले सोमवार को आता है कॉलम, ये लाइन कोट की थी कि हम सब 2 जिंदगियां जीते हैं, ये ब्राजीलियन पोएट की लाइन है, हम सब 2 जिंदगियां जीते हैं, दूसरी जिंदगी तब शुरू होती है जब हमें ये एहसास पूरी तरह हो जाता है कि हमारे पास सिर्फ एक ही जिंदगी है। तो ये जिंदगी के बारे में मुझे लगता है कि अब पूरी तरह मैं जी पाया या नहीं जी पाया, लेकिन मैं कोशिश जरूर कर रहा हूं कि पूरी तरह जिंदगी जी जाए, हर लिहाज से जिंदगी जी जाए। आपके बचपन के बारे में थोड़ा बता रही है, आप मुंबई कैसे आए, आपके स्ट्रगलिंग डेज और आपका फर्स्ट ब्रेक थ्रू मोमेंट क्या रहा? बचपन के बारे में, बचपन मेरा बहुत ही अच्छा रंगीन बचपन मेरा बीता, वो इस तरह से रंगीन रहा कि उस बचपन में वो खेल थे जो शायद अब नहीं है, उसमें वो दोस्त थे जो अब शायद नहीं है, उसमें वो बातें थी जो अब शायद नहीं है, उसमें वो गलियां थी जो अब शायद नहीं है, उसमें वो दुकानें थी जो अब शायद नहीं है, उसमें वो एहसास थे जो अब शायद नहीं है। एक बहुत भरपूर बचपन और उस तरह के दोस्तों के साथ बचपन जिनके साथ आपके खेल ज्यादा जुड़े हुए हैं, खेल से ज्यादा आपके दिल जुड़े हुए हैं, और बिना किसी औपचारिकता के, बिना किसी फॉर्मेलिटी के, बिना किसी गैजेट के, आप खुद खेल इजाद कर रहे हैं, वो किसी भी चीज से खेल इजाद हो रहा है, वो आप गुल्ली डंडा खेल रहे हैं तब भी आपको आसानी से मुहैया चीज है, आपके किसी फुटबॉल को, पेंचर हुई हुई फुटबॉल को आपने पेंचर लगवा दिया और खेलना शुरू कर दिया तो वो भी आपका खेल है, नई फुटबॉल मिली तो आपने पुरानी जुराबों से गेंद बना ली और खेलना शुरू कर दिया, वो भी आपका खेल है। तो मेरा बचपन उस तरह से बीता, दिहाड़ीदार मजदूरों के बच्चों के बीच में, राज मिस्त्रियों के बच्चों के बीच में, रंगसाजों के बच्चों के बीच में, तरखानों के बच्चों के बीच में, क्लर्कों के बच्चों के बीच में, अफसरों के बच्चों के बीच में, ऐसी मिली जुली एक कह लीजिए एक मिली जुली लेन थी, मिला जुला मोहल्ला था वो जहाँ पे मैं मेरा बचपन बीता। और बात कहाँ से फिल्मों तक पहुंच गई, बचपन में हमारे जैसे आजकल क्रिकेट अटैक्स बच्चे बहुत खेलते हैं, जिनके बच्चे बच्चों ने खरीदे हैं उनको शायद इस बात का इल्म होगा, वो क्रिकेटर्स की फोटोज रहती हैं और फिर वो बच्चे, उनकी एक वैल्यू होती है, तो हमारे जमाने में फिल्मों की फोटोएं हुआ करती थी, तो फिल्मों की फोटो की एक वैल्यू हुआ करती थी, मतलब उस सुपरस्टार अमिताभ बच्चन होते थे तो अमिताभ बच्चन की फोटो की वैल्यू बहुत ज्यादा हुआ करती थी।
तो ऐसे ही हीरोइंस, ऐसे ही गब्बर सिंह अमजद खान साहब की एक वैल्यू होती थी, तो वहां से वो फोटोएं हमें बड़ी मुतासिर करती थी, और फोटो को देखने के बाद, देखने से पता चलता था कि इस तरह की कोई पिक्चर आ रही है भाई, जिसमें ऐसा कोई एक अमजद खान नाम का इंसान हो, गब्बर सिंह बना हुआ है, और ऐसे धर्मेंद्र बंधे हुए हैं, और ऐसे हेमा मालिनी उनके सामने नाच रही है, और ये एक जय और वीरू की कहानी होगी। तो इस तरह से हम इन्वॉल्व हो जाते थे उस बचपन में, और जब जो टीवी पर फिल्म देखते थे, उस फिल्म को अपने मोहल्ले में अपने ही दोस्तों के बीच में दोहराते थे। अच्छा, तुम जय हो, मैं वीरू, और ये बन जाएगा बसंती, तो हम अभी ये वाला सीन करने वाले हैं, तो मैं तुम ये घोड़े पे जा रही होगी तो ऐसे आ जाए, तो दीस काइंड ऑफ यू नो एक वो वाले खेल, वो वाली बातें जो आपकी जो मेरे ख्याल से आज गुम हो गई हैं, वहां से ये उठा हुआ है इरशाद कामिल, उस मिट्टी से निकला हुआ है इरशाद कामिल है। और बचपन के जो किस्से हैं या बचपन की जो कहानियां हैं, वो अपने आप में अंदर इतनी गुथी हुई होती हैं किसी भी राइटर में। अगर आप नॉस्टैल्जिक नहीं हैं तो आप बेहतर राइटर नहीं हैं। नॉस्टैल्जिक होना अपने बारे में बहुत बड़ी सोच रखना नहीं है, बल्कि पुरानी मेमोरीज को गूंथ के अपने साथ लेके चलना है। कब कोई पुरानी याद, कोई पुरानी मेमोरी आपकी आज की राइटिंग में काम आ जाए, ये आपको नहीं पता कि किस तरह। अभी मैंने पिछले दिनों एक लाइन लिखी थी कि मैं, जिसका मफहूम ये था कि तुम्हारे सामने आके मैं खून के गोले की तरह खुल जाता हूं। अब ये बात इस बात को लिखे जाने के लिए पहले आपको पता होना चाहिए कि कहीं एक ऐसा भी, बंबई में रहते हुए मैं बंबई की बात करता हूं, कहीं एक ऐसा मौसम भी होता है जहां पे बहुत सर्दी होती है और वहां की औरतें स्वेटर बुनती हैं, ये भी पता होना चाहिए, और वो ऊन के गोले की वैल्यू क्या होती है ये भी आपको पता होना चाहिए, सलाइयों के नंबर होते हैं ये भी आपको पता होना चाहिए, उन नंबरों से वो स्वेटर की, जिसे कहते हैं एक जो नीटिंग है, उस पर फर्क पड़ता है, और ऊन का गोला जब खुलता है तो उसको, उसका खुलना कितना आसान है, या अगर वो ऊन उलझ जाए तो उसका सुलझाना कितना मुश्किल है। तो इस तरह की बातें अगर आपको पता होंगी तभी आप इस तरह की बातें लिख पाएंगे, इस तरह की बातें इजाद कर पाएंगे। तो लिखने से ये बात, मतलब कविता और नज्मों का आपका जो पैशन है कब से शुरू हुआ, और अब नाउ इट्स चेंज्ड इनटू योर प्रोफेशन, योर पैशन हैज चेंज्ड इनटू योर प्रोफेशन, तो वो जर्नी कैसे थी? मुझे लगता है ये इससे बेहतर बात और कोई नहीं हो सकती। जैसे मैंने कहा कि ये बचपन जिस तरह से जुड़ा हुआ था और छोटी छोटी चीजों के साथ इन्होंने पूछा था, इसी तरह से लिखना भी मेरा मेरे बचपन के साथ ही जुड़ा हुआ है। मैं जिस जमीन से आता हूँ, मलेरकोटला से जहां से मैं आता हूँ, वो अपने आप में उस मिट्टी में शायरी है। अब कभी कभी ऐसा होता है, आप चाय की दुकान पे बैठे हुए हैं वहां पे, या पान की दुकान पे खड़े हुए हैं, सब तो नहीं, पर कोई कोई आपको पान की दुकान वाला, चाय की दुकान वाला आपको शायर मिल जाता है, और वो आपको चलते चलते ऐसा शेर सुना देता है जो आपके साथ रह जाता है ना। मैं हमारे कॉलेज, एक किस्सा सुनाता हूँ, गवर्नमेंट कॉलेज का, वहां का मैं पढ़ा हुआ हूँ, कॉलेज के सामने एक चाय की दुकान थी, सरदार जी थे जिनके पास मैं चाय पीने जाता था, अक्सर हम चले जाया करते थे कॉलेज की कैंटीन से बाहर निकल के। एक दिन मैं गया तो थोड़ा सा मेरा मन उदास था, तो उसको, जैसा कि हर एक थोड़े से तजुर्बेकार या कह लीजिए बड़े उसको लगता है, भाई को या बड़े आपसे बड़े किसी बुजुर्ग को लगता है कि ये कॉलेज से निकला है, मन उदास है, तो कुछ तो हुआ होगा, मतलब कुछ तो इसका दिल टूटा है अंदर से। तो उसने मुझे देखते हुए कहा कि तुम प्यार पे गुस्सा करते हो, ये गुस्सा हमको प्यारा है, बस यही अदा तो कातिल है वो जिसने हमको मारा है। मतलब ये, और फिर मुझे पूछता है अच्छा क्या हुआ, सब ठीक ठाक है? मैंने कहा सब ठीक ठाक है, नहीं ऐसे तुम्हारा मुंह लटका हुआ है, मैंने यानी वो आप चाय बनाओ, कोई ऐसी बात नहीं है। व्हाट आई एम ट्राइंग टू से इज कि ये शायरी का सिलसिला
जो जुड़ा हुआ है वो शायरी मेरी मिट्टी में है, वो शायरी मेरे खून में है, वो शायरी उस हवा में थी जिसमें मैंने पहली बार सांस लिया था, वो शायरी उस माहौल में थी जहां पे मैं जिया हूं। वहां आर्ट है, वहां कल्चर है, वहां आपको ये कोई कहने की बात नहीं है कि चलते फिरते लोग आपको एक अच्छे अच्छे इस तरह के शेर बोल जाते हैं आपके साथ, जहां आपको लगता है कि हाँ यार इसे क्या कहें शायरी। ये होती है बात। हमसाए के घर में फेंके फूल जो उसने ताजे से, हमसाया पड़ोसी को बोलते हैं, हमसाए के घर में फेंके फूल जो उसने ताजे से, दिल का शीशा नाजुक था टूट गया अंदाजे से। तो ये नज़्में, ये शेर, ये गीत, ये सब मेरे साथ साथ ही बड़े हुए हैं। ये ऐसा नहीं है कि अचानक से एक दिन बारिश हुई गीतों की और वो सारी की सारी बारिश मेरे ऊपर पड़ गई, या ऐसा भी नहीं है कि मैं सिंगर बनने आया था तो मेरी वो दुकान चली नहीं तो मैंने सोचा चलिए ये खोल लेते हैं ये शायद चल जाएगी, या एक्टर बनने आया था, ऐसा कुछ नहीं है। मैं लिखने ही आया था और लिख ही रहा हूँ, और खुदा के फजल से आप तक मेरी बातें पहुंच भी रही हैं बड़े करीने से। रही बात, ये लिखना एक अपने आप में प्रोसेस है। आप जब छोटे होते हैं या इमेच्योर कह लीजिए आपकी राइटिंग होती है तो आप उस तरह का लिखते हैं, फिर धीरे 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 जैसे तजुर्बा बढ़ता जाता है, जैसे आपकी पढ़ाई बढ़ती जाती है, वैसे वैसे आपका आपके लिखने में एक मैच्योरिटी आती जाती है। एक तरफ वो बच्चा होता है जो वो भी इरशाद कामिली होता है, जो एक शायद 9-10 साल का होता है और वो प्लस माइनस के कुछ सवाल कर रहा होता है, जो उसकी बहन उसको देखे गई होती है, लेकिन वो कॉपी के पन्ने के पीछे लिखता है, मेरे बाबुल मैं रात को नहीं आऊंगी, तेरी गलियां बहुत है सुनी, मैं आते आते घबराऊंगी। और उसकी बहन आ जाती है और बहन आके पूछे ये क्या कर रहा है, मैं तो तुझे मैथ के सवाल लिखने के लिए बोल के गई थी, ये क्या लिखा है? मैंने कहा पता नहीं। ये बाबुल क्या होता है तुझे पता है? मैंने कहा मुझे नहीं पता, वो रेडियो में चलता है ना गाना बाबुल प्यारे, तो कोई तो होता होगा उसी को। तो उसने मुझे चाटा मारा, उसने कहा बाबुल बाप को बोलते हैं बेटा ये। मैंने कहा अच्छा। तो वो भी एक इरशाद था जिस जो बच्चा था लेकिन जो कुछ वैसा करना चाहता था लेकिन अभी पता नहीं था कि वो होता किस तरह से है। और धीरे फिर वो उसकी एक जर्नी बनी, उसकी एक बात बनी और वो एक जगह पे जाके पहुंचा, तो एक तरीके की फिर वो शायरी करने लगा, एक तरीके से वो लिखने लगा। मैं उसका हो भी चुका और उसे खबर भी नहीं, मैं उसका हो भी चुका और उसे खबर भी नहीं, इलाही इस खबर से बेखबर करे मुझको। मैं जी रहा हूं किसी आस के धुंधलके में, मैं लापता हूं किसी नाजनी के हलके में, हल्का एरिया को बोलते हैं। मैं जी रहा हूं किसी आस के धुंधलके में, मैं लापता हूं किसी नाजनी के हलके में, टूट जाए ये मेरी बेहोशी, मोड़ ऐसा भी ना आए कोई, मैंने खोया है खुद को मुश्किल से, या खुदा ढूंढ ना लाए कोई। ऐसा लगता है कि सिर्फ आपको सब सुनते जाए, I don't feel like asking you any questions. लेकिन आज हम बात कर रहे हैं इशा जी के लेटेस्ट बुक काली औरत का खाम। तो सबसे पहले बताइए ये टाइटल कैसे पड़ा और how did you come up with this title for the book and आखिर काली औरत है कौन? जी, अब मैंने सोचा कि गोरी औरतों के बारे में बहुत सारे गीत लिखे गए हैं, क्यों ना मैं काली औरत के बारे में कुछ बात करूं।
तो काली औरत का ख्वाब असल में मेरे खट्टे मीठे अच्छे बुरे और कह लीजिए बहुत ही मजाकिया पलों का या बहुत ही संजीदा दिनों का एक ब्यौरा है। काली औरत का ख्वाब उस संघर्ष की कहानी है जो मैंने की थी एक जमाने में। काली औरत का ख्वाब उन गीतों के पीछे का इतिहास है जो गीत तो आप तक पहुंच गए लेकिन इतिहास आपको नहीं पता उन गीतों का। हर गीत के पीछे एक इतिहास है, हर गीत के पीछे एक कहानी है। आपने गीत जरूर सुना होगा, आज दिनचर्या तेरे रंग वर्गा, मांगा जो मेरा है जाता क्या तेरा है, मैंने कौन सी तुझसे जन्नत मांगी। मांगा जो मेरा है जाता क्या तेरा है, मैंने कौन सी तुझसे जन्नत मांग ली, कैसा खुदा है तू बस नाम का है तू, रब्बा जो तेरी इतनी सी भी ना चली, दे दे मुझे जिंदगी मेरी, जीती रहे सल्तनत तेरी, जीती रहे आशिकी मेरी, दे दे मुझे जिंदगी मेरी तेनू दिल दा वास्ता। आपने ये गाना सुना, इसके पीछे कुछ कहानी भी होगी, वो कहानी इस किताब में है। आपने गाना सुना, तुमसे ही दिन होता है सुरमई शाम आती है तुमसे ही, हर घड़ी सांस आती है जिंदगी कहलाती है तुमसे ही, आधा सबादा कभी आधे से ज्यादा कभी, जी चाहे कर लूं इस तरह वफा का, तोड़े ना टूटे कभी छोड़े ना छूटे कभी, जो धागा तुमसे जुड़ गया वफा का, मैं तेरा सरमाया हूँ जो भी मैं बन पाया हूँ तुमसे ही। ये गाना आपने सुना है, शुक्रिया। ये गाना आपने सुना है, लेकिन इस गाने के पीछे कहानी क्या थी, वो क्या मन मुटाव थे, वो क्या झगड़े थे, वो क्या लड़ाइयां थी, वो क्या एक एक लफ्ज के लिए अपने आप को सच्चा साबित करना आपका काम बन जाता है बतौर एक सच्चा राइटर कि नहीं ये बात चाहिए, ये लफ्ज रखा जाना चाहिए। वो सारी चीजें, वो सारे तजुर्बे, वो सारी कहानियां, वो सारे किस्से और साथ साथ उसके वो उस तरह की बातें भी जिसमें आपको वो इरशाद कामिल दिखाई देगा जिस इरशाद कामिल को बहुत ज्यादा लोग नहीं जानते, वो इरशाद कामिल भी आपको इस किताब में दिखाई देगा। ये किताब काली औरत का ख्वाब उस इरशाद के बारे में है, और काली औरत वो है जिसका ख्वाब देखकर हर कलाकार अपने गांव से, अपने कस्बे से, अपने शहर से बंबई की तरफ चलता है, और बंबई की तरफ जाने के बाद उसको लगता है कि मैं एक दिन बंबई पहुंचूंगा, और वो दिन आएगा जब काली औरत मेरे पास होगी और मैं कहूंगा थैंक यू मम्मी, थैंक यू पापा, ये आपकी दुआओं का नतीजा है, और मैं ये डेडिकेट करता हूँ अपने स्ट्रगलर दोस्तों को, ये मैं डेडिकेट करता हूँ अपने। काली औरत का ख्वाब वो काली ब्लैक लेडी है जिसको ब्लैक लेडी बोलते हैं। फिल्मों में लिखना और किताब लिखना कितना अलग है, ये क्या प्रोसेस होता है और आपको किसमें ज्यादा मजा आता है? जी मैं ड्राइवर हूँ, ड्राइवर को ड्राइविंग में मजा आता है। मैं राइटर हूँ तो मुझे राइटिंग में मजा आता है ना, वो बात ऐसी है कि मुझे लिखने में मजा आता है, वो फिल्मों के लिए लिखना हो या जाती तौर पे लिखना हो मुझे लिखना अच्छा लगता है। मुझे कागज की खुशबू अच्छी लगती है, मुझे स्याही का रंग अच्छा लगता है, मुझे पेन को थामना अच्छा लगता है, मुझे खाली कागज को देखना अच्छा लगता है, मुझे कलम का चलना अच्छा लगता है, मुझे अच्छा लगता है कागज और कलम के बीच का फासला। तो ये मुझे फिल्मों के लिए लिखना अच्छा लगता है या गैर फिल्मी लिखना अच्छा लगता है, ये सवाल रहा नहीं। बात यह है कि इन दोनों में डिफरेंस क्या है, फिल्मी लेखन में और गैर फिल्मी लेखन में, फिल्मों के लिए लिखना या बिना फिल्मों के लिखना, इंडिपेंडेंटली लिखना, कैसे आपको क्या होता है वो? जब आप फिल्म के लिए लिखते हैं
फिल्म के लिए लिखना पुल सरात पे चलना होता है. पुल सरात एक पुल होता है, ऐसी हिंदू ऐसी मुस्लिम मुस्लिम ऐसा मानते हैं शिवरात के दिन पत्ते टूटते हैं और पत्ते टूटते हैं उसी के इस साल में क्या क्या होने वाला है और जब कयामत आएगी तो एक पुल होगा जिस पुल की थिकनेस बाल के बराबर होगी जिसको पुल सरात कहा जाएगा. जिन्होंने अच्छे काम किए होंगे उनके लिए वो पुल खुल जाएगा और जिन्होंने बुरे काम किए होंगे उनके लिए वो पुल बाल के बराबर हो जाएगा और वो दोजख की आग में गिर जाएंगे. तो गाने लिखना भी पुल सरात पे चलने जैसा होता है कि आपको अच्छा डायरेक्टर मिल गया, आपको अच्छा म्यूजिक डायरेक्टर मिल गया, आपको अच्छी कंपोजिशन मिल गई, तो वो पुल सरात चौड़ा हो जाता है, बड़ा हो जाता है. और आपको डायरेक्टर खराब मिल गया, कंपोजिशन खराब मिल गई, सिचुएशन खराब मिल गई, तो फिर बाल पे ही चलना पड़ता है और आप दोजख में गिरे ही गिरे. तो दोजख की आग में आपको आप जले ही जले. आपको आपके लिए फिल्म के लिए लिखते हुए सबसे पहले एक कहानी होती है. कहानी में एक सिचुएशन होती है, बहुत सारी सिचुएशन होती है कहानी में. उन सिचुएशंस के ऊपर कंपोजिशंस होती हैं जो कि पहले म्यूजिक डायरेक्टर बनाता है. उस उन कंपोजिशन को लेके लिरिसिस्ट कुछ लिखता है और लिरिसिस्ट जब लिख देता है तो किसी पर्सन को इंस्पिरेशन बना लेते हैं, तो आप उसके बारे में और जानने की ख्वाहिश रखते हैं. किसी के बहुत नजदीक जाना कई बार उसको अपने आप से बहुत दूर कर लेना होता है. जब आप किसी को बहुत ज्यादा नजदीक से जानने लग जाते हैं, खासकर उस इंसान को जिसको आप दूर से अभी देख रहे थे, एडमायर कर रहे थे. मैं आपको ये एक एग्जांपल से बात समझाता हूँ. मान लीजिए मैं एक जमाने में सचिन तेंदुलकर का बहुत बड़ा फैन था. मैं सोचता था कि अरे यार ये बड़ा कमाल है. तो मैं उसके और नजदीक जाता जाऊं, देखता जाऊं, उसको उसके बारे में पढ़ता जाऊं. एक वक्त ऐसा आ जाए उसके साथ मुझे कुछ वक्त बिताने का भी टाइम बिताने का भी वक्त मिल जाए. अंदर से इंस्पिरेशन आती है, इट्स वेरी कांस्टेंट. अगर आपका कोई मैसेज है जो मतलब एस्पायरिंग राइटर्स हैं, यंग राइटर्स नहीं बोलूंगी बिकॉज एनीवन कैन बिकम अ राइटर एट एनी एज, तो क्या मैसेज रहेगा जो people who want to start writing? जी, बहुत आसान है. दो लफ्जों का मैसेज है कि शुरू करो. जो लिखना चाहते हैं शुरू करो. जो लिख रहे हैं उनके लिए भी दो ही लफ्जों का मैसेज है, लिखते रहो. क्योंकि ये एक ऐसी कला है, ये एक ऐसा हुनर है जो एक दिन में नहीं साधा जा सकता, या दुनिया की कोई भी कला एक दिन में नहीं साधी जा सकती. कोई भी हुनर एक घंटे में नहीं सीखा जा सकता. सिर्फ एक उम्र है जो एक पल में जी जा सकती है. तो जब तक आप खुद एक अपना आपको अंदाजा हो जाएगा कि आप किस तरह के राइटर बन रहे हैं, आप कहां पहुंच रहे हैं, आप कितना बेहतर लिख रहे हैं. और एक दूसरी बात ये और है कि बहुत कम अच्छा लिखने के लिए बहुत ज्यादा अच्छा पढ़ना जरूरी है. तो जितना आप पढ़ेंगे सब किसी ने रेड फ्लैग नहीं लगाया हुआ किसी भी पॉइंट पे, तो वो गाना हमने रखा. हालांकि मैं आपको बताऊं, इससे पहले के जो और भी कई सारे ऑप्शन थे वो बुरे ऑप्शन नहीं थे. उसका मैं आपको एग्जांपल देता हूं, दो लाइनें सुनाता हूं मैं. सिचुएशन आपको ध्यान में होगी और जिन्होंने ये पिक्चर देखी है सिचुएशन आपको ध्यान में होगी. वो दो लाइनें ऐसे थी कि सिचुएशन पे फीडबैक ही नहीं, आप ध्यान उस सिचुएशन को दिमाग में लाइएगा कि अब तेरे प्यार की कुछ जरूरत नहीं मुझे, अब तेरे प्यार की कुछ जरूरत नहीं मुझे, ये भी नहीं कि तुझसे मोहब्बत नहीं मुझे. वाह, क्या बात, क्या बात, क्या बात.
अब ये उस सिचुएशन आप देखिए उस सिचुएशन राइट पोएट्री इज देयर इट सीम्स लाइक द मतलब ऑफ द गजल गजल का मतलब लगता है बट स्टिल सब जगह सब लोगों की राय उस पे वैसी नहीं थी तो ये ऐसे बहुत सारे एग्जांपल थैंक यू फॉर शेयरिंग Yeah. एक तो जो है आपकी फिल्मी राइटिंग है where it's a prescribed format. There's a set paradigm around which you have to write, be it the script of the movie or the hero you're addressing to or the emotion you're addressing. अब दूसरी ओर होता है कि आप लिखते हैं to create awareness, इनकलाबी के लिए खड़ी. तो my question is very simple. How important it is to be honest with yourself when you put words. Basically, your soul into words and your words into the script, number one. And how careful you've got to be in terms of having social responsibilities, the impact of what you're writing, and the impact as well as the circumstances as well as the, I would say, repercussions it's going to have. एक तो होगी फिल्मी राइटिंग विच इज अ सेट परफॉर्मर एंड दूसरी होगी आप जो अपना जो है दिल कलेजा आप जो खोल के रखते हैं Which inspire you, which affect you, it could be social, it could be natural, it could be international, it could be humanity, for example. So how important is it we have to be a true person and honest with yourself? जी, इनके सवाल दो हैं basically जो मुझे समझ में आए जो पहला सवाल ये कि आप कितने real रहते हैं या कितना real रहना चाहिए while writing the upcoming गीत And the second question is socially कितना aware या कितना आपने आपको responsible रहना चाहिए या नहीं रहना चाहिए बहुत अच्छा सवाल है साहब आपका दोनों ही सवाल बहुत अच्छे हैं पहले सवाल का जवाब ये है reality वाले का कि बिना real हुए आप writer नहीं हो सकते आप लेखक नहीं हो सकते आप लिख नहीं सकते गिमिक कर सकते हैं और ऐसे फिल्मी राइटर्स आपको बहुत मिलेंगे पहले भी अब भी आते भी रहेंगे जो जिसको आपको लगेगा आज नहीं तो कल कि अरे ये क्या गिमिक है ये गिमिक है ये राइटिंग नहीं है एक होगा राइटर जो पहले भी रहे हैं जो अब भी हैं जो अब के बाद भी रहेंगे जो आपके कान के जरिए आपके दिल तक उतरेंगे और आपके साथ रहेंगे उनके गीत आपके दोस्त बन के साथ साथ चलेंगे आप शाम को अकेले होंगे उनका गीत आपके साथ आप सुबह अपने आप को एक एंथोमेन से दिन शुरू करना चाहेंगे उनका गीत आपके साथ होगा आप किसी सफर पे होंगे उनका गीत आपके साथ होगा उनके गीत आपके दोस्त बनके चलेंगे कुछ आपको इम्प्रेस करना चाहते हैं कुछ आपके साथ रहना चाहते हैं जो आपके साथ रहना चाहते हैं वो रियल होते हैं जो इम्प्रेस करना चाहते हैं वो फिल्मी होते हैं और एक राइटर बिना रियल हुए अच्छा राइटर नहीं हो सकता अच्छी ओरिजिनल रियल लाइन लिखने के लिए वक्त लगता है एक एक ग्लैमरस गीत कह लीजिए एक फिल्मी गीत ये तो पहले सवाल का दूसरे सवाल का जहां मुझे मौका मिलता है मैं सोशली बहुत ही अपने आप ऐसे पर्सन अबाउट रिस्पॉन्सिबल आदमी सोशली ऐसा मुझे लगता है क्योंकि मेरी पीएचडी इसी विषय पे है मेरी पीएचडी का विषय ही यही है कि समकालीन कविता और समाज सोसाइटी को पोएट्री किस तरह से इम्प्रेस करती है और पोएट्री सोसाइटी को किस तरह से इम्प्रेस करती है दोनों वाइस वर्सा तो क्योंकि मैंने इस पे कम से कम अपनी जिंदगी का खूबसूरत जवानी के 4 साल बिताए हैं तो इसलिए मैं ज्यादा इसको इसके लिए अवेयर भी रहता हूँ और जैसे भले वो साडा हक है तेरा कौन आदान हो या और बहुत सारे मेरे इस तरह के गाने हैं जिसमें मैंने सोशली अवेयरनेस की बात की है एक गाना था मेरा
दो रोटी और एक लंगोटी वो भी छोटी, क्या ओढ़ी क्या बिछाएंगे, मेरे अच्छे दिन कब आएंगे। तो ये भी एक सोशल अवेयरनेस की बात है। और वो जहां पे मुझे मौका लगता है कि आपको एक वो बात करनी चाहिए जो आप जो सही है, मैंने की है और मैं करता हूँ। और सिचुएशंस किस तरह से मुझे अलाउ करती हैं अपने मोमेंट, वो एक अलग बात है। लेकिन आपके सवाल का बिल्कुल सही और बेहतर जवाब मेरी वो कविताएं दे सकती हैं जो पहल मैगजीन में छपती हैं, जो भवंती मैगजीन में छपती हैं, या मेरा रीसेंट आर्टिकल जो दैनिक भास्कर में हर फर्स्ट मंडे को आता है, वो सारे सोशली एक रिस्पॉन्सिबल राइटर का राइटर के रिएक्शन हैं टुवर्ड्स सोसाइटी। Do you hear फिर से इरशाद वेरी ऑफन?